हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम आए अपनी बुलेट को मॉडिफाई कराने। राम भाई का एक्चुअली इसका स्टीयरिंग वगैरह बदलवा रहे हैं, क्रूजिंग के लिए बदलवा रहे हैं क्योंकि वो स्टीयरिंग जो था वो छोटा था और उसमें बड़ी दिक्कत आती थी। और राम भाई क्या हाल है? बढ़िया। यार वो हैंडल चाहिए था बुलेट का। कौन कौन सा हैंडल है राम भाई? एक तो आपको ये मिल जाएगा डबल बैरल, एक बाहुबली हैंडल मिल जाएगा। अच्छा वो तो लगवा रहा हूँ मैं। एक ये अपना हैंडल आता है। हाँ इसकी रेंज लगभग 500 रुपये के आसपास जाती है। मतलब आपका 750 है। और भी वैरायटी है इसके अलावा आपको? काफ़ी डिज़ाइन मिल जाएंगे, आपको कोई भी आइटम चाहिए हो मतलब ऑटो का सकते हो। गाइस काफ़ी वैरायटी है राम भाई के पास ना सामान की, देख सकते हैं आप। लाइट वगैरह अगर थार के लिए चाहिए हो, बुलेट के लिए चाहिए हो, काफ़ी सारी वैरायटी है। देखो मैं भी थोड़ा स्टिकर का काम कराऊंगा थार में अपनी, और इस पर बाइक वगैरह पे भी लगवाना है। तो राम भाई से पूछते हैं क्या खर्चा आता है। पहले लिखवा लिया था, काफ़ी बड़ा बैनर टाइप लग दिया था उनने, जिसने भी लिखा था है बेकार लिखा हुआ है यार ये। अब दूसरा बनवा के करवा। हम सैनी भी यही है हमारे साथ मौजूद। किससे बातें कर रहा भाई तू? 1 घंटा हो गया तुझे। बता नहीं पाएंगे तो है नहीं बता पाएंगे। इसे और कुछ काम नहीं है भाई, 24 घंटे फ़ोन पे लगना भाई। हमारी भी सुन ले, कभी देख ले हैंडल उंडल देख ले वहाँ बाइक का कैसा हो। हाँ भाई गाइस कैसा लग रहा है हैंडल? रिव्यू दे। ये क्या करवाया हैंडल लगवा रहा भाई बड़ा। भाई? वो पहले वाले हैंडल से चल नहीं रही थी, मज़ा नहीं आ रहा था। अब बता दोनों में से बता कौन सा सही लग रहा? क्या जरूरत पड़ेगी? मतलब तुझे जरूरत थी? थी मैंने करवा। हाँ फिर ठीक है, तू करवा, कोई दिक्कत नहीं है। दुख तो होगा यार। शीशे बोल वाले भी बड़े मेरे पास, वो मैंने लगा के लिख के मैंने फिर हटा दिया। ठीक है सही लगा। ये छोटे मुसाफिर बाइक पे भी आए। स्क्रैच नहीं पड़ते, मतलब यो स्क्रैच फ्री है। शीशे पे स्क्रैच पड़ते हैं वैसे प्लास्टिक में चिल्ला बता मेरे को कहाँ लगवाना है जल्दी। ऊपर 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 हाँ लगाना तो यही है बिल्कुल। ठीक है सीधा है ना, सही गारंटी हमारी। ठीक है अब देखो ढंग का नंबर। हाँ और यहाँ से बैंक मार के द्वारा फैमिली ब्लॉग है भाई, कोई बात नहीं। काशी बोली मत गाइस शिवम के साथ ना इनफील्ड वालों ने बहुत तगड़ा स्कैम कर दिया, देख लो। चेंज होएगी रोड। हाँ चेंज। अगर नहीं आया तो वही सेम हो जाएंगे। तो स्कैम करके भेजा तेरे साथ उन्होंने। उन्होंने कहा तुम चला लो, जो दिक्कत होगी हाँ फिर दिखवा देंगे, क्योंकि फुटरेस भी चेंज होना। तो दिक्कत तो सारी हैंडल की है ना, सीधा है ही नहीं हैंडल। बहुत दिखाऊंगा ना जाके, सोकर भी नीचे बैठे नहीं पता अभी दिक्कत क्या है। अच्छा अबे वो उस टेक्नीशियन पकड़ेगा, टेक्नीशियन तो सारा है भाई। छेद थोड़ी तो इधर उधर कर देगा। छेद की बात नहीं है। हाँ, बता। मैं तुम्हें बताऊँ ना, ये पहली बात तो ये उनका काम जल्दीबाजी में करा हुआ। बोलता रहे तू। ठीक है ये देखो ये ऊपर निकल रहा है ना, अगर अभी मैं इसे सेट कर दूँ ना, हैंडल आपका यहाँ से ऊपर चढ़ जाएगा हल्का सा। फिर जो 19-20 का फर्क आपको दिखाई दे रहा ना, वो बिल्कुल सही हो जाएगा। गाइस टेक्नीशियन है रोहन चौहान हमारे इनफील्ड के। मत मान दो मेरी बात, मैं कह रहा। मैंने नहीं मानने तेरी बात मानने यार। बाकी इसका चिमटा दिखवा भाई। चिमटा तो बहुत ही बैंड है इसका। ये चीज अंदर आ रही है इसकी। ये हैंडल तो नहीं चेंज हुआ मेरे ख्याल से। हैंडल चेंज हुआ है, चिमटा मुड़ा पड़ा। नहीं हुआ हैंडल चेंज। तो उन्होंने इसी को शेप में लिया है। मुझे ये देखो, ये जो इसकी नीचे की प्लेट है बाहर निकल ली, इसमें बाहर नहीं निकल रही ना। नहीं ये तो हो जाता है। अरे चेंज नहीं है तो इसका हैंडल चेंज नहीं है ना, हैंडल चेंज। भाई ले स्कैम करके भेज देते।
अरे यार ये तो यहीं के यहीं दिख रहा, देखो तुम ये देखो, ये हैंडल बिल्कुल सीधा है। तो लेकिन मोड़ा भी तो ये ठीक ठाक देखो। था यो। ये यहाँ क्या बता रहा हूँ ना, हैंडल जी चेंज तो है लेकिन वो वाला नहीं है, नया नहीं है ये। ऐसा हल्का सा यूज़ करा नहीं होता, वो पेल दिया हुआ वाला। बेटे शिवम तेरे साथ स्कैम करके भेज दिया उन्होंने। उस टाइम क्या कर दिया 600 रुपये। चला के तो ले, तो चला के चला के देख क्या जाए एक बार, चला के टेक्नीशियन हमारे चला के देख रहे हैं एक बार, बताएंगे फिर आपको आगे कमी क्या क्या है इनमें बाइक में। देख बिल्कुल सही है ना, बिल्कुल सही है, मतलब कैच करा बढ़िया। देखा आपका सो कर आगे पीछे यहाँ होना चाहिए तो करना, समझिए डिफरेंस। ये होगा यहाँ, तब ये सीधा होगा ये। कैसा लग रहा है शिवम फिर स्कैम? मुझे तो बढ़िया लग रहा, मुझे मेरा क्या जा रहा। देख लो भाई, एक बार चोट देख लो कितनी गहरी थी, वो तो बच गया। भगवान का क्या था भाई? आशीर्वाद। भगवान का आशीर्वाद था, बच गया, वरना तो बहुत भयंकर एक्सीडेंट हुआ था। बाइक पूरी खत्म हो गई थी। ये पार्ट दिखाएंगे, कल दिखाएंगे इसके पार्ट हम आपको, बचे हुए जो है अवशेष बाइक के जो बचे हुए हैं। मुझे कह रहा मडगार्ड की पत्ती क्यों नहीं ला के दी पूरी। ये देख लो भाई, कवर किया जाए, कवर नहीं लगा के दिखा दो। इधर देख, इधर देख। योजना में मुझे क्या पता पत्ती कहाँ है, क्या मैं आ गया बड़ी बात नहीं है, बुलेट आ गई पूरी बड़ी बात नहीं है, वरना ये भी गायब थी। देखता रहे थे पूरी रात, खड़ा हो गया ना जी करियो क्या सही है क्या गलत। मेरे को तो पहले दिन भी लग रहा था जब मैं लेके आया था, लेकिन उस टाइम तो लाने की जरूरत थी ना। टेंशन बहुत। गाइस हमारी बुलेट भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है, बस मिरर वगैरह लग रहे हैं इसमें। भाई आ गई दोनों बाइकें घूम के। हाँ भाई टेक्नीशियन जी, इधर भाग रही बाइक तुम्हारी, है इधर भाग रही बाइक। हाँ तो इधर तो भागती है, पहले से ही भागती है। अभी तो हैंडल इधर है तुम्हारा। जाओ एक बार इसे भी देख इधर जाओ। तो वो पहले से ही भागती है। इस पे बड़ा काफ़ी नीट एंड क्लीन काम हुआ है, और बुलेट पे भी हुआ है। अब कक्कू जा रहा है दोबारा से उसकी राइड लेने। आ गए टेक्नीशियन वापस। क्या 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 रहा राम भाई एक बार तुम टेस्ट ले आओ जरा। ठीक है यार, बिल्कुल तुम बैठो नहीं, बस भाई तुम देखो। ठीक है बिल्कुल सही चल रहा है। कितने हो गए राम भाई इनके हैंडल और इसके स्टिकर वगैरह के? 850 रुपये के आसपास आते हैं। 850। तो गाइस बुलेट का काम हो चुका है हमारा कंप्लीट, और अब हम जा रहे हैं आप घर। तो अब मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट व्लॉग में।